हद होती है वो हम सब जानते हैं। हम सबको ये पता है कि मेहनत पूरी दुनिया कर रही है, सब कर रहे हैं, स्मार्ट वर्क करना चाहिए। लेकिन ये भी हम सबको पता है सर कि स्मार्ट वर्क सोच का जन्म होता है मेहनत करने के बाद में, हार्ड वर्क करने के बाद में। पहले हार्ड वर्क करना होता है, फिर शॉर्टकट्स पता चलते हैं, फिर स्मार्ट वर्क का कीड़ा काटता है, फिर स्मार्ट वर्क करने लगते हैं। आज की वीडियो का टॉपिक है असली मेहनत। असली मेहनत क्या है? हार्ड वर्क सुना है, स्मार्ट वर्क सुना है, यहां तक कि मैंने हद पार पर भी वीडियो बनाई है, वो भी आपने सुनी है। तो असली मेहनत क्या है? असली मेहनत यानी बिना फ्लो तोड़े लगातार फ्लो के गहराई में जाते ही जाना, बिना 1% भी डिस्टर्ब हुए। ज्यादा नहीं, केवल 30-40 दिन के लिए। फिर जाओ छुट्टी पे, 10 दिन 15 दिन आराम करो, लेकिन 30-40 दिन